टाइपिंग मास्टर पर आना है। ठीक है, जैसे यहाँ पर आएंगे तो अपने अकाउंट से एंटर होंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि टेस्ट के हिसाब से मेरी टाइपिंग स्पीड कैसी होती है। ठीक है, तो ये पहले वाला लेसन सेलेक्ट करेंगे, एसोप वाला, तो मैं करके दिखाऊंगा आपको। यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसी स्पीड आई है अपनी, 30 वर्ड पर मिनट। एक्यूरेसी भी 90 प्लस है। ठीक है ना, अगर एक्यूरेसी मेरी सेट होती तो ओके होती तो ये लगभग 36 वर्ड पर मिनट होता है। ठीक है ना, 2 मिनट के अंदर। तो मैं ये जस्ट ये बताना चाह रहा हूँ कि 30 वर्ड पर मिनट ईजीली हो सकता है अगर हम ऐसी टाइपिंग करें तो। ठीक है, थैंक यू।